अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। चलो भाई, इंशाल्लाह जल्द से जल्द भेजूंगा वीडियो। कोशिश तो मेरी पूरी है। ठीक है। डिफाइन एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। आज अपने को क्या है पढ़ने का, बोलता है एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ कुछ और नहीं है, एडमिनिस्ट्रेशन है। एडमिनिस्ट्रेशन कौन चलाते हैं? ब्यूरोक्रेट्स चलाते हैं, एग्जीक्यूटिव्स। एडमिनिस्ट्रेशन आज ये पूरा जो इंडियन डेमोक्रेटिक सिस्टम जो चल रहा, वो तीन पिलर्स पे डिपेंड है। इंडियन डेमोक्रेटिक सिस्टम किस पे डिपेंड है? लेजिस्लेचर, then judiciary and executive। वेरी इंपॉर्टेंट। देखो, बहुत लोग ये लेजिस्लेचर भी मतलब लेजिस्लेशन मतलब पार्लियामेंट। पार्लियामेंट में जो रूल्स, लॉ, रेगुलेशंस, जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाते, उसको बोलते हैं लेजिस्लेचर। पार्लियामेंट भी किन किन चीजों से बनी हुई है? तीन चीजों से बनी हुई है, राज्यसभा, लोकसभा एंड प्रेसिडेंट। उसी तरह से डेमोक्रेटिक सिस्टम किन तीन चीजों से बना है? लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशरी एंड एग्जीक्यूटिव। ठीक है। नाउ ये लेजिस्लेचर का काम क्या है? लॉ बनाना, लॉ मेकिंग। लॉ बनाते बनाते वो तो दिल में ऐसा का बना लेते हैं, आउट ऑफ नेसेसिटी। आउट ऑफ नेसेसिटी मतलब उसकी जरूरत है, ये लॉ की जरूरत है। जैसे कि निर्भया एक्ट इम्प्लीमेंट करे, और बहुत से जो एक्ट्स हमारे को जरूरत है कॉन्स्टिट्यूशन में। और इनफैक्ट जो अभी ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन में है वो एक्ट्स, उसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं, अल्टर भी कर सकते हैं। इनफैक्ट उसको एलिमिनेट करके दूसरा भी कर सकते हैं। जैसे कि उसको क्या बोलते हैं? अमेंडमेंट बोलते हैं। जैसे कि लास्ट टाइम पे क्या था? प्रॉपर्टी राइट क्या था? फंडामेंटल राइट था। प्रॉपर्टी राइट को फंडामेंटल राइट में से निकाल कर लीगल राइट में बना दिए, कन्वर्ट करे, वो को पार्लियामेंट। तो लेजिस्लेचर का काम क्या है? लॉ मेकिंग। अब वो बना देने के बाद वो लॉ इम्प्लीमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा, अगर हो रहा तो सही हो रहा, नहीं हो रहा वो देखने का काम किसका है? जुडिशरी। इसका काम क्या है? इम्प्लीमेंटेशन। इम्प्लीमेंटेशन, वो इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है नहीं हो रहा। अच्छा, फिर ये जो लॉ बना है वो लॉ जस्टिफाइड है या नहीं है? आइदर इट इज अफेक्टिंग टू द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। अगर वो बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को अफेक्ट कर रहा, देन उन्हें वो लॉ को रिव्यू करके फिर सजेस्ट कर सकता है, वो ऐसा नहीं करना। वो बड़ा प्रोसीजर है। खैर, लेजिस्लेचर का काम है लॉ मेकिंग, जुडिशरी का काम है इम्प्लीमेंटेशन। फिर एग्जीक्यूटिव का काम क्या है? हेल्पिंग या फिर असिस्टिंग टू बोथ दिस ऑर्गन। ये तो तीन ऑर्गन है ना मेन, डेमोक्रेटिक कंट्री के तीन ऑर्गन है मेन, थ्री पिलर्स। इन तीनों पिलर्स में ये जो दो ऑर्गन्स है, दो ऑर्गन्स को हेल्प करना या असिस्ट करना, ये एग्जीक्यूटिव का काम है। अब ये लेजिस्लेचर में कौन रहते? मिनिस्टर्स रहते। पूरे पढ़े लिखे रहना या उतने वेल क्वालिफाइड रहना, ये सब पॉसिबल नहीं है। पब्लिक स्पीकिंग अगर आ गई तो कोई भी जाहिल बन जाता, पॉलिटिशियन में आ जाता। देन इन लोगों के भरोसे चलता क्या कंट्री? राम भरोसे हो जाता मसला। फिर एग्जीक्यूटिव ही उन लोगों को कोऑपरेट करते हैं, ये काम करो। ये एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर का एक फिल्म है, मूवी है, एक बार वो मूवी देखी, उसके अंदर समझ में आता जितने भी एग्जीक्यूटिव हाईली आईएएस आईपीएस है ना, पूरा कंट्री चल रहा है पूरा ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर। एग्जीक्यूटिव बोले तो कौन? एडमिनिस्ट्रेटर से। एडमिनिस्ट्रेटर कौन? ब्यूरोक्रेट्स। ब्यूरोक्रेट्स और उन लोगों को एग्जीक्यूटिव, ये एग्जीक्यूटिव भी बोलते हैं लोग। ठीक है। तो ये ब्यूरोक्रेट्स कौन? आईएएस आईपीएस और दूसरे हायर ऑफिशियल्स जो भी रहते, ग्रुप 1 या ग्रुप 2 इन लोगों के। तो उन लोगों के ऊपर चल रहा है। तो इन लोगों का काम क्या है? इन लोगों को असिस्ट करना, दोनों को असिस्ट करना। ठीक है, ये समझ में आ गया अपने को। नेक्स्ट राइट, देख लेंगे अपन क्या है ये। डिफाइंड एडमिनिस्ट्रेटिव के बारे में मालूम हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। अब इसका नेचर एक बार देखेंगे, स्कोप एक बार देखेंगे। नेचर में कुछ 5 पॉइंट्स है, उसको कैसा मेमोराइज कर लेना। देखो, अगर एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ क्या है समझ में आ गया ना, तो अगर अपने को ये पॉइंट्स याद भी नहीं आए तो अपन कैसा भी करके बना सकते हैं। ठीक है, राइट। अब इसके लिए मैं एक शॉर्ट बनाया, मैं ए अंकल, कोई अंकल को पुकार रहे, समझो ए अंकल। ठीक है, पहले अंकल का देख लेंगे। इट इज अनकोडिफाइड। ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ है, ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ है अनकोडिफाइड है। मतलब ये अकॉर्डिंग टू ये सेक्शन ये होना, अकॉर्डिंग टू वो सेक्शन वो होना, ऐसा कुछ भी इसमें कोडिफाइड नहीं है। इसके लिए पर्टिकुलरली सेपरेट कोई जैसे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनी हुई है, वैसा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के जैसा कोई एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के वास्ते कोई बुक बनी हुई नहीं है। बस अनकोडिफाइड, इट इज अनकोडिफाइड।
नेसेसिटी के हिसाब से डेवलप हुई, आउट ऑफ नेसेसिटी डेवलप हुई। मतलब इसको डेवलप करने के जैसे कि अमेंडमेंट्स लाना, वो लाना, बोल के ऐसा कोई रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन, फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में मालूम ना, अमेंडमेंट के लिए इतनी मेजॉरिटी की जरूरत है, चेंजेस, वैसे सब चीजें इसमें नहीं है। ये इसमें क्या है, इसमें इन्हें डेवलप कैसा होती है बताओ, आउट ऑफ नेसेसिटी होती। नाउ नेक्स्ट सी, ये अब अगर ये अनकोडिफाइड है तो ये कॉमन लॉ रहेगा ना। जब ये लॉ कोई कोडिफाइड नहीं है, जैसे कि अपन लास्ट टाइम पे भी अब तक पढ़ लेते हैं, अगर कोई लॉ कोडिफाइड नहीं है तो हर कंट्री में सेम ही रहेगा, राइट। तो इट इज कॉमन लॉ इन एवरी कंट्री। नाउ एल्स लिमिटेशंस, ये लिमिटेशंस ये एग्जीक्यूटिव्स को है, एग्जीक्यूटिव्स के लिमिटेशंस है कि बियॉन्ड द लिमिटेशन इन लोगों ने काम करना, इन लोगों को रूल्स रेगुलेशन राइट्स इतना है, इन लोगों के पावर को कंट्रोल करने के वास्ते, ठीक है। नाउ राइट, एग्जीक्यूटिव के पावर एंड फंक्शंस, पावर एंड फंक्शंस रेगुलेट करना। तो ये सारी चीजें नेचर से की, ठीक है। ये नेचर। अब इनो बचा, राइट। अब ये अनकोडिफाइड है तो ऑब्वियसली अमेंडमेंट रहता क्या इसमें, अमेंडमेंट इज नॉट प्रेजेंट। ये क्या हुआ अपने को, नेचर हुआ। अब स्कोप क्या है बोले तो, ये नेचर समझ में आ गया, राइट। अब स्कोप क्या है बोले तो, विदाउट एग्जीक्यूटिव के लेजिस्लेचर और जुडिशरी काम करना बहुत मुश्किल है, राइट। तो स्कोप बोले तो देयर आर सर्टेन थिंग्स, जैसे कि हर तरफ पूरा इन लोग के जुडिशरी और लेजिस्लेचर के ऊपर डिपेंड रहता है। एग्जीक्यूटिव्स क्या रहते, मतलब हाईली क्वालिफाइड रहते, वेरी वेल स्किल वाले रहते। तो उन लोगों को क्या ऐसे सर्टेन सिचुएशंस में लेजिस्लेचर और जुडिशरी को असिस्ट करने के वास्ते कैसा कर देते बोले तो इल्ला खुद बन जाते, वो इल्ला खुद बन जाते। अब स्कोप क्या है बोले तो, इल्ला से क्या उम्मीद है बोले तो, इल्ला एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर भी बन जाते और जुडिशरी भी बन जाते समटाइम। अब ये कैसा होता, सुन, लेजिस्लेचर का काम क्या है, लॉ मेकिंग, कानून बनाना, राइट। बट समटाइम एग्जीक्यूटिव बना लेते हो, क्योंकि ऐसा फॉर एग्जांपल एक ट्रैफिक कमिश्नर है, समझो ट्रैफिक कमिश्नर है, टू मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर, उन्हें कौन सा भी एक लॉ मेंटेन कर सकता है। इनफैक्ट अभी पुलिस कमिश्नर है, उन्हें भी कौन सा भी एक पीस मेंटेन करने के वास्ते अभी चबूतरा मिशन वगैरह निकाले, इसमें तो कॉन्स्टिट्यूशन में कोई चबूतरा मिशन है ही नहीं। तो वैसा मतलब एक ऑफिसर कौन सा भी एक लॉ बना सकता ऑन एन इमीडिएट बेसिस पे, ठीक है। तो लॉ एंड ट्रैफिक कमिश्नर है, जैसे कि डीईओ है, पुलिस की बात करें तो दिमाग में चलिएगा, मतलब डीईओ है, डीईओ जैसा एजुकेशन ऑफिसर, क्या स्कूल्स में क्या रूल्स रेगुलेशंस रहना, वो इन्हों बनाता, राइट। तो इन लोगों का काम, एग्जीक्यूटिव्स का काम क्या है, टू असिस्ट लेजिस्लेचर एंड जुडिशरी, लेकिन सम टाइम दे देमसेल्फ बिकम लेजिस्लेचर एंड एग्जीक्यूटिव। नाउ जुडिशरी में कैसा, फॉर एग्जांपल इन ट्रैफिक इंस्पेक्टर है, ट्रैफिक कमिश्नर है, ट्रैफिक इंस्पेक्टर देखा कि कोई लॉ, कोई रूल्स वायलेशन हुआ, उन्हें इमीडिएटली पेनाल्टी डाल देता, पेनाल्टी इंपोज कर देता। तो ये पेनाल्टी इंपोज करना या फिर पनिशमेंट कुछ भी देना, तो ये तो जुडिशरी का काम है, ट्रैफिक इंस्पेक्टर कर रहा, राइट। नाउ टिकट एग्जामिनर है, बोल तो टिकट, बस में टिकट चेक करने वाला, टिकट अगर उसके पास नहीं है तो उन्हें क्या करता, उसको फाइन डालता ना, फाइन तो भी डालता, अगर फाइन नहीं पे करा तो फिर जेल भी करता, या तो बस में रहते या ट्रेन में रहते, उल्ला डालते ना। तो फिर ये पावर उन लोगों के पास कैसा, वो एग्जीक्यूटिव रहने के बावजूद भी जुडिशरी पावर उन लोगों के पास है, ठीक है। तो क्या हुआ, नेचर ये है। स्कोप क्या है बोले तो, और प्योरली एग्जीक्यूटिव क्या रहता, प्योरली एग्जीक्यूटिव क्या रहता बोले तो, ऐसा एग्जीक्यूटिव जो सिर्फ और सिर्फ एग्जीक्यूटिव काम कर सकता। अब जैसे कि एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर बना, एग्जीक्यूटिव जुडिशरी बना, बट ये काम ऐसा है कि एग्जीक्यूटिव सिर्फ वो एग्जीक्यूटिव कर सकता। जैसे कि पुलिस है, पुलिस कौन सा भी केस है, चार्जशीट फाइल करके ऐसे कोर्ट में प्रेजेंट करती, इनको करने के बाद जुडिशरी उसको पनिशमेंट देना पड़ता, समझ में। तो एग्जीक्यूटिव का काम क्या है, किसी के ऊपर के, अब जैसे टैक्स ऑफिसर है, टैक्स ऑफिसर जैसो फाइंड आउट कराया, टैक्स ऑफिसर ऐसे फाइंड आउट करा कि कोई 100% टैक्स की चोरी करा, उन्हें फाइल बनाना, जुडिशरी के सामने डालने के बाद में उसको कैसा भी जुडिशरी को कैसा भी पनिशमेंट
दे नहीं देना है, ठीक है। क्या क्या हो गया ये नेचर क्या है इन लोगों की, ये आउट ऑफ नेसेसिटी ऐसा बना इन्हें अनकॉडिफाइड लॉ है, ये इसके फीचर्स है। स्कोप बोले तो इसकी वजह से और क्या है बोले तो स्कोप खत्म, लास्ट के 2 मिनट में खत्म करेंगे। ये जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव का देख रहे हैं। ट्रैफिक कमिश्नर बोल रहा कि हेलमेट पहनना कंपलसरी है बोल के एक लॉ डालने के बाद में अगर जुडिशियल बोला कि वो नहीं, ये एग्जीक्यूटिव के पास भी लिमिटेशंस है पावर, मतलब लॉ बनाने की, लेकिन वो जो सुप्रीम लॉ है उसको चेंज करते हुए एग्जीक्यूटिव नहीं बना सकता, लेकिन बनाया भी तो उसमें भी इन्होंने इंटरफेरेंस कर सकता है जुडिशियरी। जैसे कि एक रिक्रूटमेंट बोर्ड है, रिक्रूटमेंट बोर्ड में एक एग्जाम कंडक्ट करे, एग्जाम में 4 या 5 क्वेश्चंस रॉन्ग है, जुडिशियरी इसमें इन्वॉल्व होके फिर इससे या तो वो 4 मार्क्स अवार्ड करने लगाते या तो फिर से नया नोटिफिकेशन दिलवाते। तो ये जुडिशरी का इंटरफेरेंस है इसमें। अभी क्या हुआ, लेजिस्लेटर और जुडिशरी एग्जीक्यूटिव, अब एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेचर देख लो। जैसे कि अब ये रिक्रूटमेंट बोर्ड का देख लो, एग्जीक्यूटिव का ये एग्जाम के, लेजिस्लेचर भी इसमें, पॉलिटिशियंस भी इसमें घुसते, राइट। अब और क्या है बोले तो अब कोई एग्जीक्यूटिव है, एग्जीक्यूटिव जैसे आईएएस ऑफिसर है, उसके सबऑर्डिनेट को उन्हें निकाल दिया, उन्हें रिमूव कर दिया उसके अंदर विदाउट इंक्वायरी, तो इन्हों जाके इसको अप्रोच करता लेजिस्लेचर को अप्रोच करा तो इसको ये कभी कभी क्या मानो लेजिस्लेचर इसमें इंटरफियर करा तो एग्जीक्यूटिव को वो टर्मिनेशन वापस लेना पड़ता है उसके सबऑर्डिनेट की, प्लस इन्हों जो इसके जो सबऑर्डिनेट है उन्हें कोर्ट को भी अप्रोच कर सकता, फिर तभी भी वापस लेना पड़ता। तो मतलब इन एक दूसरे के काम से रिलेटेड ही रहता है इन लोगों का, कोई दूसरा अलग से सेपरेट नहीं रहता। तो क्रिटिसिज्म यही है कि separation of power is good and practical on theoretical basis, but practically it is not possible. Theoretically it is good and possible, but practically it is impossible. वही बोलना चाह रहा कि एक दूसरे के ओवरलैपिंग, एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होते रहते, ठीक है। ये हुआ हमारा दूसरा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।